फोन में क्या दिक्कत है आपका? फोन में आईफोन 12 था ना? आईफोन 12 था, 5G था जी। और ये 3 मिनट में मतलब अपने से हीट होके बंद हो जा रहा है। हाँ, ठीक है जी। और ये प्रॉब्लम मतलब 2-3 महीना से था। हाँ, ठीक है तो हम बहुत गोपालगंज में घूमे भी, 3-4 दुकान में गए, नहीं हुआ सोचे पटना जाने के लिए, पटना भी एक बार गए थे। जी जी। लेकिन वहाँ पे भी नहीं हो पाया। ठीक है तो हम यहाँ पे पटना मोबाइल में आए जी। और प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। अभी दिखाई- अच्छा चल रहा है फोन। कोई दिक्कत? नहीं भैया, कोई दिक्कत नहीं। हाँ, दूसरे कस्टमर के लिए क्या बोलिएगा यहाँ पे आने के लिए? यहाँ पे आइए। ठीक है भैया, अच्छा भैया लोगों का अच्छा व्यवहार भी है। हाँ, हाँ। अच्छा फोन भी बनाते हैं। गुड। ठीक है ठीक। हम बहुत खुश हैं कि मेरा फोन बन गया। ओके ठीक।